इसमें क्या हमने एक अलर्ट डाल रखा है, नॉर्मल रनिंग वेंटिलेटर पर रनिंग ओके है तो ग्रीन लाइट चलेगा। नॉर्मल कुछ इशू अगर जैसे आएगा कि लो ऑक्सीजन या एयर का प्रेशर का ड्रॉप हो गया तो आपको ये येलो लाइट अलर्ट कर देगा, और हाई लाइट अलर्ट यानी पावर ऑफ हो गया उसमें आपको तो रेड लाइट चलेगा। ऑरेंज और मास्क निकल गया, पेशेंट का हमने ET2 डाल रखा है, मास्क निकाल लगा के रखा है, किसी कारणवश से ET2 निकल गया, डिस्कनेक्ट हो गया एयर सर्किट, या फिर मास्क लगा हुआ है वहाँ से एयर डिस्कनेक्ट हो गया, या उसमें लीकेज हो रहा है कंटिन्यू, तो आपको ये रेड लाइट आ जाएगा। और इसमें बैटरी बैकअप 4 to 5 आवर्स का है, 4 से 5 घंटे का बैटरी बैकअप है। ये अपना सॉफ्टवेयर आ गया। इसमें क्या है कि में 6 पैरामीटर होगा जो हम पैरामीटर सेटिंग करते हैं। ओके, इसमें 7 पैरामीटर है, आई रेशियो, ESP रेट, टाइगर बलून, TP, F5 एंड PS2। ओके, और यहाँ से जो हमने सेटिंग किया एकदम मोठी केली तर पाठवता येत नाही, कुछ डाउट हो तो आप फिर से पूछ सकते हैं। तो ये मैं सेट पैरामीटर हो गया तो हम पैरामीटर सेटिंग करते हैं। और ये पेशेंट डेटा होगा जो हमने क्या सेटिंग किया, पेशेंट के पास क्या चल रहा है, क्या डिलीवर कर रहा है। और ये अपना ग्राफ हो गया, टाइगर वॉल्यूम का ग्राफ हो गया, प्रेशर का ग्राफ हो गया एंड फ्लो का ग्राफ हो गया कि पेशेंट ने कितना टाइगर वॉल्यूम ले रहा है। आप यहाँ से भी चेक कर सकते हैं, इन ऑप्शन में यहाँ भी है, आप दोनों से चेक कर सकते हैं। उसका प्रेशर कितना पेशेंट के पास जा रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं PP, यहाँ से शो कर सकते हैं और यहाँ भी चेक कर सकते हैं। एंड फ्लो रेट यानी पेशेंट को कितना LPM जा रहा है, लीटर पर मिनट कितना जा रहा है, वो आपको यहाँ से दे देगा, और पेशेंट कितना एक्सर्शन कर रहा है वो भी आपको शो कर देगा। तो अगर इसमें कुछ चेंजिंग करना है तो हम यहाँ टच करेंगे, और यहाँ से लोग यहाँ से भी ऑप्शन डाल रखा है, टच स्क्रीन है क्या? यस। यहाँ पे अब तो टच मोबाइल यूज़ कर रहा है, कोई कीपैड मोबाइल यूज़ नहीं कर रहा है, तो इसलिए टच में डाल दिया। तो टच में डालने से दो हमने देखा है, एक तो क्या है कि उसमें अगर कुछ इशू आ गया, कुछ भी इशू आ गया तो आपको पूरा चेंज करना पड़ेगा। अभी चेंज करने में 2 दिन लग रहा है, 4 दिन लग रहा है, तो वेंटिलेटर पूरा ऑफ रहेगा। अपने में क्या है, हमने ऑप्शन डाल रखा है कि अगर टच काम नहीं कर रहा है, किसी कारणवश टच काम नहीं कर रहा है, या फिर हम ग्लव्स लगा के रखे हैं, या हाथ में कुछ केमिकल टाइप का लगा हुआ है, उसे टच काम नहीं कर रहा है, हम डायरेक्टली माउस एंड कीबोर्ड लगाएंगे। यहाँ से पॉट है, माउस एंड कीबोर्ड लगा दिए आप डायरेक्टली वहाँ से हम ऑपरेट कर सकते हैं। फर्स्ट सेकंड, सर्विस में आ रहा है, सर्विस में अगर उसमें कुछ इशू आ गया तो आपको कम से कम 45-60,000 पे करना पड़ेगा, तभी जाके उसका सर्विस हो पाएगा, चेंज हो पाएगा। इसमें क्या है, सबसे कम है 25 में आपको पूरा सेट चेंज हो जाएगा, आप आगे कुछ न्यू लगा दो। अगर आपको चेंज नहीं करना है कोई इशू नहीं है, आपके पास लैपटॉप होगा सिस्टम में, आप उससे कनेक्ट कर लीजिए, आप उससे ऑपरेट कीजिए, आपको चेंज करने की जरूरत नहीं है। लैपटॉप पे स्क्रीन आ जाएगा, पूरा सिस्टम आपके लैपटॉप पे आ जाएगा, आप वहाँ से ऑपरेट कर सकते हैं। सेकंड, थर्ड नंबर क्या है कि आप OT में बैठे हुए हैं, चाहे आप OPD में बैठे हुए हैं, आपको पेशेंट का डेटा देखना है, आपके पास टाइम नहीं है, आप वहाँ से बैठे पेशेंट का डेटा चेक कर सकते हैं। PC पे क्या चल रहा है। इसको लाइन कनेक्शन का ये है क्या? लाइन कनेक्शन है, वाईफाई कनेक्शन है, दोनों कनेक्शन है। लाइन कनेक्शन भी है और वाईफाई कनेक्शन है, दोनों कनेक्ट कर सकते हैं। लाइन से करना है तो लाइन से कनेक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको वाईफाई से कनेक्ट करना है तो वाईफाई से आप कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे हम लोग PC को कनेक्ट करते हैं उस टाइप से नहीं करके रखा है। ओके, ठीक हो गया। अब इसमें क्या होगा, यहाँ बैटरी परसेंटेज शो कर रहा है, कितना बैटरी चार्ज है। कभी कभी क्या होता है इसमें बैटरी बैकअप है, हमने स्विच ऑन कर दिया और पावर केबल ऑफ कर दिया, जल्दी से ऑन नहीं कर पाए, तो यहाँ से आपको अलर्ट आ जाएगा कि बैटरी चार्जिंग मोबाइल है। अभी हम आते हैं मोड में, तो ये जो मशीन है यूनिवर्सल मशीन है, एडल्ट, पेडियाट्रिक, न्यूनेटल, आप तीनों को एक मशीन से ऑपरेट कर सकते हैं, तीनों पेशेंट को वेंटिलेट कर सकते हैं। तो मतलब सेलेक्ट मोड पे, इसमें टोटल 18 मोड है, जितना पेशेंट को रिक्वायरमेंट होता है एक वेंटिलेटर से लेकर विनिंग के टाइम में, जितना भी मोड का होता है हमने टोटल मोड डाल रखा है। और हर एक मोड को हमने कैटेगरी वाइज करके रखा है, मिक्स करके नहीं रखा है। मिक्स हमने इसलिए करके रखा है क्योंकि ICU में बहुत सारे स्टाफ होते हैं जिनको पता नहीं होता वेंटिलेटर, कभी डॉक्टर से नहीं है, वो बाहर गए हुए वीडियो कॉल पे कर रहे हैं कि काम करो ये मोड डाल दो, तो उनको समझ में आना चाहिए इजली कि हाँ ये मोड इस टाइप से है। हमने क्या क्या कैटेगरी वाइज कर रखा है, मशीन कंट्रोल, डुअल कंट्रोल, पेशेंट कंट्रोल। यहाँ से आ गया वॉल्यूम का हो गया, मशीन मतलब होगा कि मशीन जो है फुल्ली पेशेंट को कंट्रोल करने वाला है। तो हमने इसका एक नाम डाल के रखा है मशीन कंट्रोल। डुअल कंट्रोल यानी 2 मोड को एक साथ कंट्रोल करने वाला डुअल कंट्रोल, एक ही एक्सप्लेन करके जा रहा है। पेशेंट कंट्रोल यानी पेशेंट जो है फुल्ली मशीन को कंट्रोल करने वाला, यानी मशीन जो पेशेंट के अकॉर्डिंग चलेगा, तो पेशेंट कंट्रोल ये हो गया। अब यहाँ से आ गया वॉल्यूम कंट्रोल, यानी वॉल्यूम का ऊपर का मोड हो गया, प्रेशर का मोड एंड डुअल PRVC, प्रेशर रेगुलेट वॉल्यूम कंट्रोल। PRVC मोड आपको हर एक वेंटिलेटर में देखने को नहीं मिलेगा, हर एक मोड नहीं। और सबसे बेनिफिट है, अगर जिन्होंने PRVC के बारे में जाना होगा, सबसे बेस्ट मोड है PRVC। ओके, अभी इसमें मशीन कंट्रोल को 2 पार्ट में डिवाइड किया है, एक वेंट्री कंट्रोल, एक असिस्ट कंट्रोल।
वेंटिलेटर कंट्रोल मतलब वो जो पेशेंट है जिसका डायफ्राम 100% ऑफ है, यानी पेशेंट कुछ भी ट्रिगर नहीं कर रहा है, Right, उस CLB. कंडीशन में हम क्या करेंगे, वेंटिलेटर कंट्रोल यूज करेंगे। अभी कोई पेशेंट आ गया मेरे पास, अभी मुझे उसको वेंटिलेशन करना है, तो पेशेंट का क्या है, कभी कभी डायफ्राम उसका एक्टिव हो रहा है, कभी कभी खुद से सांस ले रहा है, कभी कभी बंद कर रहा है, तो उस दो Inadequate कंडीशन, है। हाँ यस, दो कंडीशन हो सकता है, या तो पेशेंट पॉइजन केस का है, स्नेक बाइट का है, एक्सीडेंटल केस है, तो इस टाइप का पेशेंट तो सडनली उसका डायफ्राम ऑफ नहीं होता है या एक्टिव नहीं होता है, वो कभी आगे पीछे करता है, तो उस टाइम क्या करेंगे, एसिस कंट्रोल में डाल देंगे। Right. अभी हम एसएमबी में जाएंगे, एसएमबी मतलब क्या होता है, कोई पेशेंट आ गया मेरे पास, वो विनिंग में जा रहा है, अभी विनिंग करना है पेशेंट का, या फिर नॉर्मल पेशेंट है जिसको मैंने सर्जरी के लिए डाला है, मुझे पता है 2-3 घंटे में विनिंग हो जाएगा, उस कंडीशन जैसे मैं एसएमबी में डालेंगे, वो स्टार्टिंग में क्या करेगा, बीसीएमई मोड में रन होगा, और पेशेंट का कंडीशन पहले चेक करेगा कि पेशेंट की कंडीशन क्या है। अगर पेशेंट का डायफ्राम एक्टिव है तो वो क्या करेगा, ऑटोमेटिक पेशेंट कंट्रोल में आ जाएगा और आपको एक पॉपअप डाल देगा, पेशेंट डायफ्राम इज एक्टिवेटेड। फिर देखिएगा नहीं, पेशेंट का डायफ्राम ऑफ हो गया है, वो ऑटोमेटिक क्या करेगा, वो एसिस कंट्रोल में आएगा, और फिर देखिएगा नहीं कुछ भी ट्रिगर नहीं है, ऑटोमेटिक है। तो इन दोनों के बीच में वो काम करता है। ये जो है, ये दोनों कंट्रोल, ये दोनों कंट्रोल करता है। अदर में क्या होता है कि अगर मैं एसएमबी में डाल दिया, अगर पेशेंट का डायफ्राम एक्टिव हो गया तो मशीन मूव नहीं करता, आपके पास एक ऑप्शन डालेगा जब तक आप अलाउ नहीं कीजिएगा। अभी नाइट में पेशेंट का डायफ्राम एक्टिव हो गया और हम सो गए गलती, समझ में नहीं आ रहा है, उस टाइम क्या होगा कि 1 घंटे 2 घंटे के लिए पेशेंट फाइट करेगा मशीन के साथ, तो पेशेंट को हम जितना रिलैक्स रखेंगे उतना रिकवरी पेशेंट का बढ़ेगा, जितना पेशेंट फाइट करेगा उतना पेशेंट का रिकवरी कम हो जाएगा, तो इसके लिए हमने क्या किया, उसको मैं डाल के रखा है। सेम इसमें है वॉल्यूम का, प्रेशर का, ओके। अभी पीआरबीसी में क्या है, प्रेशर रेगुलेट वॉल्यूम कंट्रोल। कभी कभी ऐसे पेशेंट आता है जिसको एआरडीएस भी है, सीओपीडी भी है, उस कंडीशन में ना उसको प्रेशर मोड डाल सकते हैं, ना उसको हम वॉल्यूम कंट्रोल मोड डाल सकते हैं, उस कंडीशन में डालेंगे पीआरबीसी मोड। पीआरबीसी मोड क्या करेगा, दोनों को कंट्रोल करके रखेगा, ना वॉल्यूम बढ़ने के लिए देगा ना प्रेशर बढ़ने के लिए देगा। तो यहाँ तक समझ में आ गया कुछ, कोई inquiry? तुम्हाला कळलं काय कळलं, रात्री काय म्हणाले, रात्री काय बोलत रात्री पेशंटचं डायफ्राम जर बंद कमी म्हणजे आपला काम करण्याची शक्यता जर चुकून कमी झाली तर आपण त्याची मैं एक्सप्लेन करून द्या। तर आपण पेशंटचं दुर्लक्ष होऊन, पेशंट जास्त दुर्लक्ष होऊ नये म्हणून आपण एस आय कंट्रोल मोड आहे तो पेशंट स्वतः म्हणजे पेशंट पेशंट ॲक्टिव्ह करण्यासाठी तो मोड आपण ठेवतो। तुम्हाला काय ऍड करायचं? कुछ भी हो तो आप बोल सकते हैं, आप पूछ लो, जो भी डाउट है अभी बता देगा, आप क्लियर हो जाएगा। टेक्निकल क्लिनिकल कुछ भी हो, कोई पेशेंट आ हाँ। गया, कौन सा मोड रहना, क्या करना, आप मुझे बोलो, हम एक्सप्लेन करेंगे इस मशीन में किस टाइम में क्या करना तुम्हाला है, रात्री काय झालं तर असं काय ते झालं ना ते? या फिर आणि परत डायफ्राम ॲक्टिव्ह झाल्यावर ते पेशंट कंट्रोल मोडवर येणार। हां ठीक आहे. तो हम यहाँ पे I was asking what you said about what will happen at night if suppose, and what is the use of dual control. You were explaining that. I wanted to check whether they are understood or not. So pop-up आ जाएगा उस समय कि patient is breathing on himself or herself. Then you have to allow it. Yes. We'll go there and allow to go for the patient control mode, right? Am I right? Yeah. So you are allowing the machine to go for patient control mode. Yes. If suppose patient stops breathing at night, so again it will pop up or it will directly switch Yes. over to mandatory control. अभी बोलो, जैसे हम कोई पेशेंट आ गया मेरे पास, ओके, उसका डायफ्राम अभी ऑफ है, हमने मेडिसिन डाल के डायफ्राम ऑफ कर दिया, कोई सा भी पेशेंट हो, कोई सा क्लिनिकल कंडीशन हो, अभी क्या है, हमने उसको डाल दिया है, पहले तो हमने VCME मोड डालना है मुझे, कुछ टाइम के बाद 2 घंटे 3 घंटे बाद हमने क्या क्या एसिस कंट्रोल डाल दिया, उसके बाद अब मुझे लगा नहीं 1 घंटे 2 घंटे में पेशेंट का डायफ्राम एक्टिवेट हो जाएगा, वो खुद से ट्रिगर करेगा, उसको हम SIME मोड पे डाल दिए, ओके। अभी क्या आगे पेशेंट का डायफ्राम एक्टिव हो गया, तो एक्टिव होता है तो कंटिन्यू एक्टिव नहीं होता है, कभी एक्टिव होता है कभी डीएक्टिव होता है, वो ऐसे करके सीक्वेंस चलते रहता है। तो जैसे पेशेंट का डायफ्राम एक्टिवेट हो जाएगा, आपके पास एक पॉपअप आ जाएगा, पेशेंट डायफ्राम इज एक्टिवेटेड, वो ऑटोमेटिक स्विच करके ये PPSC मोड में जाएगा, जिस मोड में जाएगा वो आपको यहाँ शो करता रहेगा कि पेशेंट किस मोड में चल रहा है अभी पेशेंट, ओके। अभी क्या होगा कि पेशेंट चला, फिर पेशेंट का डायफ्राम ऑफ हो गया, फिर से डायफ्राम ऑफ हो गया, वो फिर आपको पॉपअप डालेगा पेशेंट डायफ्राम इज डीएक्टिवेटेड, और ऑटोमेटिक वो स्विच करके इस मोड में आ जाएंगे। There is no need to allow it. Allow. There is no need to allow it. नहीं, Directly it Directly. will show mandatory में जाएगा. यस यस, ओनली पेशेंट अकॉर्डिंग, पेशेंट किस टाइप का उसके अकॉर्डिंग चलेगा। ओके,
मतलब डायफ्राम जब बंद होता है तो मशीन अलर्ट करती है और यस shift वो हो सिर्फ जाता है। पेशेंट को उस टाइम किस टाइप का मोड चाहिए, कौन सा मोड रिक्वायरमेंट है, ऑटोमेटिक मशीन सजेस्ट करके उसको प्रोवाइड कर देगा। ओके। तो अदर में क्या होता है कि उसमें अलाउ करना पड़ता है। अभी हमने वेंटिलेटर डाल दिया पेशेंट पे और हम लोग कहीं बिजी हो गए, अभी हमने 1 घंटे के लिए देखा ही नहीं पेशेंट को, पेशेंट का डायफ्राम एक्टिवेटेड हो गया, उस टाइम पेशेंट को VCM मोड चल रहा है, तो क्या होगा, हाई प्रेशर अलर्ट जाएगा, पेशेंट क्या करेगा, पेशेंट इंजेक्शन नहीं कर पाएगा, CO2 बढ़ जाएगा पेशेंट का। तो आपने सुना होगा कि लॉन्ग टाइम के लिए वेंटिलेट करते हैं तो पेशेंट का गैस बैलेंसिंग हो जाता है, किसी का CO2 बढ़ जाता है, किसी का ऑक्सीजन बढ़ जाता है। उसी कारण से होता है कि पेशेंट का CO2 बढ़ गया। क्यों? क्योंकि पेशेंट का डायफ्राम एक्टिवेटेड हो गया। अभी मेरा डायफ्राम एक्टिव है, हम सांस ले रहे हैं, पेशेंट का भी कोई होगा ना डायफ्राम एक्टिव है तो वो अपने अकॉर्डिंग सांस लेना चाहेगा। अभी क्या करें, हम सांस ले रहे हैं, मशीन क्या करेगा, उसको प्रेशर डालेगा, तो उस टाइम क्या होगा कि मैच नहीं कर पाएगा, पेशेंट भी टॉयलेट नहीं कर पाएगा उस टाइम। तो उस टाइम क्या होगा, ये ऑटोमेटिक मूव हो जाएगा फर्स्ट। उसमें क्या है, गैस बैलेंसिंग, आप समझें क्यों गैस बैलेंसिंग में इशू आता है, हर में ISU पे खेलना पड़ता है फिर विनिंग के टाइम में। फर्स्ट सेकेंड क्या होता है कि अदर में क्या, आप वेंटिलेटर के पेशेंट तो रिकवर हो गया, ओके, उसके बाद क्या करना पड़ता है, मुझे बाईपैप मोड पे डालना पड़ता है, 4 घंटे 5 घंटे 6 घंटे के लिए डालना पड़ता नॉन है। इन्वेजिव। यस, नॉन इन्वेसिव पे डालना पड़ता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं है, SIMV पे आप ऑटोमेटिक पेशेंट को रिकवर करवा के आप वेंटिलेटर से आउट कर सकते हैं। उसके बाद नेजल कनेल लगा दो, अच्छा फैंसी है, आप नॉर्मली डाल दो और दो, पेशेंट को रिकवर हो जाएगा। अगर में इसलिए होता है क्योंकि आपने देखा होगा 6 7 रख रहे, पीप में बता रहे, पीप को 6 7 करके रखते हैं, आपने देखा होगा। कोई पेशेंट है, ARDS आप लोग भी ARDS तो है ही, COPD का भी पेशेंट है तो पिप 6 ही रखेंगे, 5 ही रखेंगे, क्योंकि हम इसलिए आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं क्योंकि हम ऑल ओवर इंडिया में क्लिनिकल देखते हैं, कहीं भी वेंटिलेटर लगा हुआ है, कोई पेशेंट आ गया और वहाँ डॉक्टर सर नहीं है या फिर कुछ इशू आ गया, उनको समझ में नहीं आ रहा है कौन सा मोड डालना है, वो डायरेक्टली मुझे 24/7 कॉल करते हैं, हम वीडियो कॉल पर उनको बताते हैं कौन सा मोड डालना है, क्या करना है, पूरा A to Z। यानी कहीं भी अपना मशीन इंस्टॉल होता है, एक आपको कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ दिया जाएगा, आप मुझे 24/7 कभी भी कॉल कर सकते हैं। आपको दो चीज़ बताना है, आपको एक हॉस्पिटल का नाम लास्ट में बता दो, पहले पेशेंट का जो है, पेशेंट का क्लिनिकल कंडीशन क्या है और पेशेंट का वेट क्या है, ये आप दो मुझे बता दो, हम वो सजेस्ट कर देंगे कौन सा मोड डालो, क्या करो, आपको वीडियो कॉल पे बता दो। आप उससे बोलोगे अरे उस टाइम तो मुझे टाइम नहीं मिलेगा, पेशेंट का क्रिटिकल आ गया है ना, उसके लिए भी हमने एक ऑप्शन डाल रखा है, वो हम लास्ट में बताएंगे। 2 ऑप्शन है कि आपको कुछ भी नहीं पता, ओनली क्लिनिकल कंडीशन पता है, पेशेंट का वेट पता है, आप ऑटोमेटिक वेंटिलेटर को पेशेंट पे लगा के रन कर सकते हो विदाउट एनी सेटिंग। तो इतना तो समझ गए ना, इससे हम आगे बढ़े। अब ये हम आते हैं पेशेंट कंट्रोल। पेशेंट कंट्रोल में भी एक PSP कंटिन्यूस है, जिसमें क्या होता है कि कोई पेशेंट आ गया, जैसे स्लीप एपनिया केस आता है, पेशेंट सांस ले रहा है, बीच में सांस लेना बंद कर दे रहा है, ले रहा है कभी छोड़ दे रहा है, उस कंडीशन में बोलते हैं बैकअप वेंटिलेशन चाहिए उसको। पेशेंट सांस ले रहा है ठीक है, नहीं ले रहा है तो उसको ये करते हैं। लेकिन अदर में क्या होता है कि अगर लॉन्ग टाइम के लिए रखता है तो उसको इंटूबेट कर देते हैं डायरेक्टली, डायफ्राम ऑफ करके इंटूबेट कर दिया उस टाइप पेशेंट को। लेकिन यार किसी भी पेशेंट को अगर हम उस टाइम इंटूबेट करते हैं, यानी अलग ही हम इसको मतलब इसमें लेके जा रहे हैं। अभी पेशेंट डायफ्राम ऑफ कर दिए, इंटूबेट कर दिए, पेशेंट को इन्फेक्शन हो जाएगा, बहुत सारा ये होता है, रिकवरी रेट बहुत देर होता है। उसमें से क्या होता है कि आपने सुना होगा कि पेशेंट जो है वेंटिलेटर पे गया और 99% चांस है कि वो आउट हो जाएगा और 1% चांस है कि रिकवर हो जाएगा। इस वजह से हमने क्या किया है, PPSP मोड डाल दिया है। आप पेशेंट को फुल फेस मास्क लगा दो, ये मोड सेलेक्ट कर दो, आप बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग हो गया, एंटर कर दिए, रन कर दिए। अभी ये मेरा PSP मोड, ये मेरा पेशेंट है, अभी या तो अनकॉन्शियस नहीं ले पा रहा है, ठीक है, या तो किसी कारण से अनकॉन्शियस हो गया है, बेहोशी बच्चा का पेशेंट जो होता है, या स्लीप एपनिया केस हो गया। अब इसको सिर्फ ट्रिगर देंगे, ट्रिगर देने क्या करना पड़ेगा, चेस्ट पे थोड़ा सा पुश करना पड़ेगा, जिससे हम पुश करते हैं ना, इस से ऐसे का चेस्ट पुश करेंगे, ये स्टार्ट हो गया। ये भी पेशेंट है, पेशेंट का डायफ्राम तो ऑफ है, ये भी डायफ्राम ही हो गया, हमने ये पुश कर दिया। अभी क्या नहीं चल रहा है, हमने थोड़ा सा चेस्ट पे पुश कर दिया, ठीक है, ये चलना स्टार्ट हो गया। अभी हम कैलकुलेट करेंगे कि पेशेंट का जो वेट है वो 60 kg है, 60 kg का मतलब होगा 450, यानी 500 तक मुझे टाइट डाउन डालना है। तो अभी कितना पुश कर रहा है, 400 तक पुश कर रहा है, तो थोड़ा सा प्रेशर यहाँ से बढ़ा दें। इसने क्या किया, टाइट डाउन बढ़ाना स्टार्ट कर दिया कैपेसिटी। ओके, अभी पेशेंट ने ट्रिगर करना स्टार्ट कर दिया, उसे सांस लेना स्टार्ट कर दिया, फिर क्या होगा, मशीन क्या करेगा, उसके अकॉर्डिंग चलेगा। अभी आप
वो आपके पटिंग चलेगी। थोड़ा इरेगुलरली कर जैसे जैसे वो करना है आप कर सकते हैं। आप इसको हम इसको हाँ स्टॉप कर लो। अब इसको पुश करके दे रहे हैं, ये बंद करके नहीं देगा, ये मुझे पुश करवाएगा। हाँ बंद करने के लिए नहीं देगा वो। बराबर। हाँ बराबर। तो इसमें क्या हम इंट्रोवर्ट से पेशेंट को बचा सकते हैं। अभी बात है आईसीवी, इंडिपेंडेंट कंट्रोल वेंटिलेशन। इसमें क्या है कि आईसीवी का क्या? इंटीमेट कंट्रोल वेंटिलेशन इंटीमेट। हाँ, इसमें क्या है कि मतलब पेशेंट जो है फुल्ली मशीन कंट्रोल में आएगा। जैसे क्या है कि जैसे हम सांस ले रहे हैं, हाँ। ओके, हमने इनहेलेशन किया तो मशीन उस टाइम तक देगा। जैसे हम इनहेलेशन कर दिए, ठीक है, अब हमने मास्क निकाल के साइड कर दिया तो मशीन में क्या करेगा, उस टाइम होल्ड कर देगा। जब तक मशीन को ट्रिगर नहीं मिलेगा Okay. तब तक वो डिलीवर नहीं करेगा। यानी फुल ट्रिगर, पेशेंट ट्रिगर बेस्ड होगा ये कब यूज होता है कि कोई पेशेंट आ गया, हमने HFNC मोड डाला, HFNC मोड में भी उसका SpO2 मेंटेन नहीं हो रहा है, आपको ओनली मास्क लगा देना है, ये मोड सेलेक्ट कर देना है। HFNC जब पेशेंट में ट्रिगर करेगा उस टाइम हाई फ्लो मेजर क्या नहीं हाई फ्लो भी है, तो बहुत सारे पेशेंट हाई फ्लो में भी उसका SpO2 मेंटेन नहीं होता। HFNC भी अपना A to Z मोड है आपको जितना रिक्वायरमेंट। तो HFNC में क्या हो गया कि हाई फ्लो नेजल कैनुला हो गया, तो किसी किसी पेशेंट को हमने डाल दिया, ऑक्सीजन भी सेट कर दिया, लेकिन पेशेंट का SpO2 मेंटेन नहीं हो रहा है। बाकी कुछ भी इशू नहीं है, ओनली उसका SpO2 मेंटेन नहीं हो रहा है। उस कंडीशन में क्या करेंगे, हम यहाँ से ये मोड डाल के रन कर देंगे। अभी हम आते हैं कोविड-19 में, कोई पेशेंट आ गया, कोविड पेशेंट आ गया, अभी मुझे उसको वेंटिलेटर डालना है। तो कोविड में पता होगा कि कोई पेशेंट आ गया, उसको सिर्फ हम बाईपैप मोड ही डाल सकते हैं। इंट्यूबेट करने से कोविड पेशेंट आज तक रिकवर एक भी नहीं हुआ, एक भी रिकवर नहीं हुआ। जहाँ भी पेशेंट इंट्यूबेट हुआ वो एक भी रिकवर होकर बाहर नहीं गया। जितना पेशेंट आया बाईपैप मोड पे ही वो रिकवर होकर बाहर गया। तो हमने क्या किया, बाईपैप को थोड़ा सा मॉडिफाई करके कोविड-19 मोड डाल दिया कि कोई भी कोविड का पेशेंट आए आप सेलेक्ट कर दो, ये आपका होगा EPAP हो गया, IPAP हो गया। EPAP एंड IPAP सेटिंग करके उसका लंग्स ऐसा फुला के रखना है कि कोलैप्स हो गया, इसका मतलब हुआ कि कभी वो रिकवर नहीं हो पाएगा। उसको ऑक्सीजन 100% चाहिए, सेटिंग हो गया, एंटर कर दिए, रन कर दिए, चलना स्टार्ट हो गया। अभी हम यहाँ से ठीक कर देते हैं। उसके अनुसार चलना स्टार्ट हो जाएगा करना। हाई फ्लो मेजर क्या जगह इसे लगा सकते हैं कैसे? अभी बताइए। हाँ तो यहाँ तक तो हो गया कंप्लीट, हाँ ये कंप्लीट हो गया। हो गए। अभी हम आते हैं एडवांस मोड में, जैसे CPAP, APRB, DOPAP एंड BiPAP। तो CPAP में हमने देखा हुआ सिंगल प्रेशर सेट होता है, हम सेट कर दिए, इसको PP बोला जाता है, हमने सेट कर दिया, रन कर दिया, वेंटिलेटर होना स्टार्ट हो गया। यहाँ सेटिंग का हो गया अप एंड डाउन, सेट कर दिए, सेट एंटर, ये सिंगल प्रेशर मेंटेन करके जितना हमने सेट किया उतना मेंटेन करके वो चलेगा। अभी हम आते हैं APRB। तो APRB में सिंगल प्रेशर ही सेट होता है, लेकिन इसमें क्या है, एयरवेज प्रेशर रिलीज वेंटिलेशन। मतलब क्या होगा कि CPAP में सिंगल प्रेशर मेंटेन करके रखेगा, वो कभी प्रेशर को रिलीज नहीं करेगा, उतना 5 का 5 मेंटेन करके रखेगा। इसमें क्या करेगा, बीच बीच में कुछ टाइम के लिए वो प्रेशर को ड्रॉप कर देगा। प्रेशर जैसे ड्रॉप करेगा उस कंडीशन में क्या हुआ कि किसी पेशेंट का जैसे मान लीजिए CO2 हो गया, तो नॉर्मल CO2 35-40 के बीच में होता है, और PS7 अभी किसी पेशेंट का 50 हो गया, 55 होगा, 60, तो जितना CO2 बढ़ता है पेशेंट का RR बढ़ना स्टार्ट हो जाता है, वो कंटिन्यू सांस लेता है। उस कंडीशन में क्या करेंगे, हम नॉर्मल 50-60 हो गया तो APRB मोड पे जाएंगे, प्रेशर सेट कर देंगे। हमने प्रेशर सेट कर दिया 6 एंटर, ये तो मेंटेन 6 करके रखेगा, लेकिन बीच बीच में प्रेशर को रिलीज कर देगा। जैसे प्रेशर रिलीज करेगा बॉडी में जितना भी CO2 है वो धीरे धीरे वॉश आउट होना स्टार्ट होगा। अभी हम आते हैं DOPAP, शायद आपने सुना भी नाम होगा। और 5-6 सर्दी में 5-6 breaths। 1 2 3 उसमें एक बीच में एक बार वो रिलीज कर देगा 0 करने पर। अभी हम आते हैं DOPAP। तो आपने बाईपैप का नाम सुना होगा, हाँ। सिंगल लिंब का बाईपैप होता है। Yes। किसी पेशेंट को डालना होगा तो हमने देखा था 2 घंटे से हमने लगाना नहीं है पेशेंट को, क्योंकि CO2 उसका बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि उसका सिंगल प्रेशर होता है, सिंगल लिंब होता है और कंटिन्यू प्रेशर जा रहा है, पेशेंट एक्सेशन नहीं कर पा रहा है, जिससे उसका CO2 बढ़ना स्टार्ट हो गया। उस कंडीशन में क्या किया, उसको DOPAP बनाया मॉडिफाई करके। DOPAP में क्या होगा, APRB एंड BiPAP दोनों मिक्स मोड है।
तो डबल लिम का हो गया, एक से फ्लू जा रहा है और दूसरे से उसका CO2 वॉश आउट हो रहा है। तो उसमें क्या करना पड़ता है, पेशेंट का हाथ पैर बांधना पड़ता है, पेशेंट चीखता है, चिल्लाता है, मास्क निकालने की कोशिश करता है। इसमें क्या है, पेशेंट को आप लगा दीजिए, पेशेंट रिलैक्स होकर सो जाएगा। पेशेंट जैसे रिलैक्स होगा रिकवरी रेट बढ़ेगा, पेशेंट जितना रिलैक्स होगा उतना उसका रिकवरी रेट बढ़ेगा, और जितना रिकवरी रेट रिकवरी। ओके, तो यहाँ से हमने सेट कर दिया बाई पैप, डू पैप बाई डिफॉल्ट सेटिंग हो गया। अगर कुछ चेंजिंग करना है, ई पैप चेंज करना है, आई पैप, तो हम यहाँ से चेक करेंगे आई पैप एंड ई पैप, कुछ टच करना है हम यहाँ से ऑप्शन कर सकते हैं। सेट एरो लेवल चेंज होता है, सर्कल ये सेम इसका बाईपैप मोड ही है, लेकिन सबसे बेस्ट मोड है डूपैप। अब डूपैप ही ज़्यादा यूज़ कीजिए। होल्ड कर दीजिए। फिर वो कूलिंग हो जाएगा, तो इसके लिए हम ये सब चाल करते हैं। ओके, स्टार्ट करें। आप लोग आगे आ जाइए। आ जाओ मैडम, आगे। तो बाईपैप में आपने देखा होगा, कोई पेशेंट को लगाते हैं, तो पेशेंट आ गया, मुझे बाईपैप मोड लगाना है, तो सबसे पहले उसका पैर हाथ बांधना ही पड़ता है। अगर पैर हाथ नहीं बांधेंगे तो पेशेंट क्या करेगा, मास्क निकाल के फेंक देगा वो, कभी पानी मांगता है, कभी, क्योंकि कंटिन्यू फ्लो जा रहा है। अभी हमें अगर किसी ने मेरा फेस ब्लॉक कर दिया, एक तरह से ब्लॉक ही करना होगा ना, ब्लॉक करके कंटिन्यू फ्लो डाल रहा है, पेशेंट एक्सलेशन नहीं कर पा रहा है, तो काफ़ी ऐसा होता है। हमें क्या किया, डबल लिम का डाला है, 2 लिम में इसमें एक से सो फ्लो जा रहा है कि कितना प्रेशर मेरा मेंटेन करके रखना है पेशेंट का, वो मेंटेन करके रख रहा है, और दूसरे जैसे पेशेंट एक्सलेशन करेगा, ट्रिगर करेगा, तो मशीन क्या करेगा, उसको एक्सलेशन करवा देगा, CO2 वॉश आउट करवा देगा। तो उससे क्या होता है, पेशेंट कंफर्ट में आता है और पेशेंट रिलैक्स होकर सो जाता है। ओके, हो गया। वही मतलब HFNC, हाई फ्लो नेजल कैनुला। तो HFNC यूज़ करने के लिए आपको इस टाइप का सिंगल सर्किट दिया जाएगा। सिंगल सर्किट में एक नेजल कैनुला आता है, नेजल कैनुला आप कनेक्ट कर लीजिए, अपना रेगुलर आता है। तो अदर में क्या होता है कि हम लोग HFNC यूज़ करते हैं, हम सिर्फ LPM फ्लो का सेट कर देते हैं कि 30 LPM 20 LPM ऐसे सेट कर देते हैं, उतना फ्लो जा रहा है। अभी पेशेंट इनहेल कर रहा है तो ठीक है, जब पेशेंट एक्सलेशन करेगा फिर भी उसको फ्लो दे रहा है, उस टाइम क्या होता है, मेरा ऑक्सीजन काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज होता है। अगर किसी पेशेंट का रिक्वायरमेंट है 20 लीटर पर मिनट, तो वो ओनली 8 लीटर ले रहा है, 12 लीटर आपका वो वेस्टेज जा रहा है। हमने क्या किया कि चेंजिंग किया है, सेलेक्ट किया, इसमें पूछा प्रेशर ट्रिगर एंड टाइम ट्रिगर, कि किस प्रेशर से फ्लो पेशेंट के पास डिलीवर होगा, एंड टाइम किस टाइम के लिए, वो पल्स के हिसाब से चलता है, जितना पल्स बढ़ेगा उसके हिसाब से वो चलेगा। तो इसमें बाई डिफॉल्ट सेटिंग है, हम इसका प्रेशर ट्रिगर करते हैं 0, जैसे हम 0 कर दिए, सेंड कर देते हैं, तो ये अपलोड हो जाएगा यहाँ से, अपलोड देन रन। ऑक्सीजन नहीं मिली तो हम इसको एयर पे भेज देंगे, तो इसमें क्या होगा, ये चलना स्टार्ट हो गया। जब पेशेंट एक्सलेशन करेगा तो क्या करेगा, ये फ्लो को होल्ड कर देगा, जब पेशेंट एक्सलेशन कर लेगा, जैसे ट्रिगर करेगा वो सेंस डाल के क्रिस्टल्स को पुश करना स्टार्ट कर देगा, इस टाइप से वो चलना स्टार्ट हो जाएगा। अभी मुझे पेशेंट ट्रिगर मतलब निगेटिव प्रेशर सेंस करके वो फ्लो सेंड करते हैं, जैसे हम एक्सलेशन करते हैं